आज हम देखने वाले हैं सीआरसी माइस्टा का कंस्ट्रक्शन अपडेट जनवरी मंथ का, जो कि सीआरसी ने रिलीज किया है। उससे पहले कुछ और बातें जान लेते हैं। अगर आप गोदरेज, मैजेस्टी और आइवरी काउंटी जैसे प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड हैं तो एक बार सीआरसी माइस्टा को जरूर देखना चाहिए और मैं एश्योर करता हूं कि ये प्रोजेक्ट आपको बहुत पसंद आने वाला है। यहाँ पे आपको एक फ्लोर पे जस्ट 2 फ्लैट का कॉम्बिनेशन मिलता है, जो कि पूरे मार्केट में कहीं नहीं मिलता है और 360 डिग्री का व्यू अलाउ करता है आपके अपार्टमेंट में एंड काफी एयरी एंड ओपन अपार्टमेंट आपका दिखता है। इस प्रोजेक्ट में स्काई वॉक जैसे फीचर इस प्रोजेक्ट को अमेज बनाते हैं। अगर आप इस प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड हैं तो स्पेशल ऑफर एंड अट्रैक्टिव पेमेंट प्लान के लिए हमारी सेल्स टीम को कनेक्ट कर सकते हैं। आइए देखते हैं कंस्ट्रक्शन अपडेट।